हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम कीपैड फ़ोन में चार्जिंग सॉकेट रिप्लेस करने जा रहे हैं, तो देखना कि किस तरह से इसे करते हैं। एक प्रॉपर तरीका है। इस फ़ोन आप देख सकते हो, इसमें थोड़ी प्रिंटें भी मिसिंग है, तो हम उसे भी इसमें सॉर्ट आउट करेंगे। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना और बताना। अगर कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताना, या अगर कोई और प्रॉब्लम हो तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। तो चलो देखते हैं कि ये कैसे होता है। ओके गाइस, चलो स्टार्ट करते हैं इसे हम। सबसे पहले तो हमें जो ओल्ड चार्जिंग पिन होता है उसे अलग करना होता है। ये मैंने पहले अलग कर दिया है हॉट गन से। नॉर्मली आपको कुछ करना ज़्यादा नहीं होता है। आप ये जो सेट आता है इस पे हॉट गन पेस्ट लगाकर, क्या पेस्ट नहीं हो तो भी चलेगा, आप सिंपली इसे रखकर हॉट गन के थ्रू हीटिंग से बाहर निकाल सकते हो। ठीक है दोस्तों, टाइम ज़्यादा ख़राब ना हो इसलिए मैंने इसे पहले ही अलग कर दिया है। आप देख सकते हो ये चार्जिंग सॉकेट ख़राब हो चुका है, प्लस इसके जो सप्लायर है आप देख सकते हो ये प्रिंट लगभग ना के बराबर है। तो हमें इसे रेडी करना है। ठीक है, सबसे पहले तो तरीका इसका जो होता है वो होता है कि हम अगले ट्रैक को स्क्रैच करेंगे, कि हो सकता है कि इसके नीचे दबाव डस्ट की वजह से चला गया। तो गाइस ये डस्ट की वजह से ही हमें नहीं दिख रहा था। अब देख सकते हैं 5 पिन इसका आ गया है, डस्ट की वजह से ही हमें नहीं दिख रहा था। हम इसके सारे पिनों को निकालते हैं। ठीक है गाइस, तो अब हम देख सकते हैं इसके 5 पिन हैं और डस्ट की वजह से नहीं दिख रहा था। मुझे लगा कि शायद नहीं है, नहीं होता तो उस केस में भी हम इसका सॉल्यूशन निकालते, लेकिन जब है तो अब हम नॉर्मली आयरन की मदद से सबसे पहले तो प्रिंटें सही करेंगे सारी। इसके लिए हमें सोल्डरिंग आयरन की जरूरत पड़ेगी। हल्का सोल्डरिंग वायर लेंगे हम। ठीक है, तो सारी प्रिंटें हमने साफ कर ली है। आप देख सकते हैं सारी प्रिंटें रेडी है। अब सारी प्रिंटें तैयार है। तो अब हम इसमें चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे। ये जिसका खराब वाला है हम इसे लगाएंगे। इसे मैंने पहले ही आयरन कर रखा है। हमें इस सारे प्रिंटों को स्क्रैच करना होगा। इस पर क्या होता है कि पानी चढ़ा होता है जिसकी वजह से करंट नहीं जाता है। तो आपने सबसे पहले इसे साफ करना होगा। साफ करने के बाद में आप नॉर्मल सोल्डरिंग का पेस्ट कर लो, ताकि सोल्डरिंग आयरन की वजह से क्या होता है कि चिपकने में आसानी होती है नीचे सेट होने में। आप देख सकते हो मैं इसको सेट करने जाऊंगा। तो सबसे पहले तो हमें सॉकेट को सही से रखना होगा। उसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हॉट गन की मदद से ही इसको सेट करना है। आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हम इसे सेट करते हैं। मैंने टेम्परेचर 400 पे सेट किया हुआ है ताकि इजीली सेट हो जाए। आप इस पर हॉट गन पेस्ट डाल लें, वो मैंने पहले ही डाल रखा है, इस वजह से मैंने डाला नहीं है। ठीक है दोस्तों, तब इसे सेट करते हैं।
नीचे हीटिंग मारते हुए ध्यान रखें कि कोई आईसी या कुछ और इसके नीचे ना आए। मैंने पहले चेक कर लिया है, इसके नीचे कोई आईसी वगैरह कुछ नहीं है। मैं हीटिंग मार सकता हूँ वीडियो पे। अगर कुछ आ रहा हो तो आप साइड देख करके हीटिंग मारे, थोड़ा उससे दूर हटा ताकि कोई कंपोनेंट खराब ना हो। बॉडी उठ रही है तो आगे से थोड़ा दबा देंगे ताकि बॉडी उठे ना, स्टेबल होगा जितना उतना हमारे लिए बढ़िया होगा। ओके गाइस, लगता है कि ये हो गया है सेट। हम इसे पहले चेक कर लेते हैं ये सेट हुआ है कि नहीं। रेडी है, सेट हो चुका है। मैं ये कह रहा था कि इसके नीचे कोई वो है नहीं है ऐसी, अगर ऐसी होती तो हम उसे संभाल के लगाते, हीटिंग लगाते हैं। इसमें कोई ऐसी है नहीं तो बढ़िया है, काम और आसान हो जाएगा। इस तरह से हीटिंग मारने पर आप देख सकते हो इसके जो प्रिंटें हैं वो ऑलरेडी एक परफेक्ट शेप में सेट हो चुकी है। हमें आयरन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आयरन का इस्तेमाल करने जा रहा हूँ ताकि और अच्छे से सेट हो जाए। तो वही सिंपल पैटर्न, हमें सबसे पहले आयरन पेस्ट लगाना होगा, बिल्कुल मामूली सा। और नॉर्मल आयरन से हम हल्का सोल्डिंग वायर ले लेंगे। देख सकते हो आप, ठीक है। अब हमें चेक करना है कि इस पे वोल्टेज आए हैं कि नहीं। उसके लिए एक मल्टीमीटर की आवश्यकता होगी हमें, और नॉर्मल एक चार्जर। जो मैं चार्जर इसमें प्लग इन करने जा रहा हूँ। मैंने इसकी वैल्यू डीसीवी टाइम पे ऑलरेडी सेट करी हुई है। ये 10 वोल्ट तक डिटेक्ट करेगा। सॉरी गाइस, उल्टा लेके गई। आप देख सकते हैं वोल्टेज आ चुका है। कीपैड मोबाइल में आपको नॉर्मली 2 वोल्ट भी काफ़ी होगा फ़ोन चार्ज करने के लिए, तो आप ज़्यादा परेशान ना हो कि 4 वोल्ट ही चाहिए या वो ही चाहिए। थोड़ा धीरे होगा लेकिन आपका काम बन जाएगा। ओके दोस्तों, क्योंकि कितों में 2 वोल्ट 2.5 वोल्ट चार्जिंग आईसी की कैपेसिटी यही होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती। ओके गाइस, तो बताना वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि आगे आने वाले अपडेट्स आपको इजीली मिलते रहें। थैंक्स दोस्तों, फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।